बारिश की ठंडी सड़क पर एक छोटा सा पपी कांपता हुआ बैठा है। उसकी मासूम आंखों में डर है और माँ कहीं दिखाई नहीं देती। तेज गाड़ियां पास से गुजर जाती हैं, लेकिन कोई नहीं रुकता। भूख उसे जमीन सूंघने पर मजबूर कर देती है। तभी एक छोटा बच्चा छाता लिए रुकता है। वह पप्पी की उदास आंखों में देखता है और बिना कुछ कहे अपना बिस्किट उसके सामने रख देता है। पप्पी डरते डरते बिस्किट को सूंघता है और पहली बार उसकी छोटी सी पूंछ हिलती है। कभी कभी एक छोटा सा प्यार भरा कदम बारिश में भी उम्मीद की मुस्कान ले आता है।